हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले एक नौजवान की अमेरिका में मौत हो गई। तफसीलात के मुताबिक हैदराबाद के इलाके उप्पल से ताल्लुक़ रखने वाला 23 साला आर्यन रेड्डी 2 साल कबल एमएस की तालीम के लिए अमेरिका रवाना हुआ था, जहां वो अटलांटा की एक यूनिवर्सिटी में एमएस साल दुवम में ज़ेर तालीम था। बताया गया कि 13 नवंबर को आर्यन रेड्डी की सालगिरह थी। उसने अपने दोस्तों के साथ सालगिरह मनाई। बाद अज़ां वो अपने कमरे में सोने के लिए चला गया। बताया गया कि कुछ देर बाद आर्यन के कमरे से उसके दोस्तों ने गोली चलने की आवाज़ सुनी। जब उसके दोस्तों ने कमरे में दाखिल होकर देखा तो आर्यन की नाश खून में लथपथ पड़ी हुई थी और बंदूक बाजू पड़ी थी। बताया गया कि गोली उसके सीने में लगी थी। शुबा किया जाता है कि बंदूक की सफाई के दौरान इत्तेफाकी तौर पर गोली चल गई, जिसकी वजह से नौजवान की मौत हो गई। नौजवान के अरकान ख़ानदान ने रियासत और मरकज़ी हुकूमत से दरख्वास्त की कि वो आर्यन की नाश को वतन वापस लाने के इंतज़ामात करें।